आइए आज हम आपको बताते हैं भारत की 5 ऐसी जगहों के बारे में जो हिडन है और टूरिस्ट फुटप्रिंट से दूर हैं। मजूली असम का एक आइलैंड है जो दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है और ब्रह्मपुत्रा रिवर पर स्थित है। यहाँ का यूनिक कल्चर और वाइब आपको जरूर एक्सप्लोर करना चाहिए। गोकर्ण ओडिशा एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और यहाँ का सन टेम्पल रिच हिस्ट्री से भरा हुआ है। खज्जियार को इंडियाज मिनी स्विट्जरलैंड कहा जाता है और ये डेंस डिओदर ट्रीज से घिरी एक बेहद खूबसूरत जगह है। गोकर्णा कर्नाटक बीच लवर्स के लिए परफेक्ट है, जहां आप शांति से अपना वक्त गुजार सकते हैं। नागालैंड की जूकू वैली कलरफुल फ्लावर्स और ब्यूटीफुल ट्रैकिंग ट्रेल्स के लिए